सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बनाने में है कुछ इस तरीके का माइक्रो चार्जिंग पिन सॉकेट। कुछ इस तरीके का सो फ्रेंड्स देख सकते हो गाइज, बहुत ही चीपेस्ट प्राइस, ओनली 4 से 5 रुपीज़ में बना सकते हो। 4 से 5 रुपये में आप इजीली बना सकते हो घर पे। मैं आपको लाइव टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। कुछ इस तरीके देख सकते हो फ्रेंड्स, 5 वोल्ट आउटपुट आ रही है। कुछ इस तरीके का चार्जिंग सॉकेट बनाना सिखाएंगे फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं किस तरीके से मैंने ये बनाया है चार्जिंग सॉकेट। सो गाइस, इसके लिए आपको चाहिए माइक्रो पिन सॉकेट, जो कि आपको मोबाइल एसेसरीज जहाँ पे डिस्प्ले वगैरह मिलती है वहाँ पे आपको ईजिली 3 से 4 रुपये पर पीस आपको मिल जाएगी। कुछ इस तरीके के स्ट्रिप में ये पैकिंग किया होता है। आप 4 से 5 रुपये में आपको इजीली मिल जाएगी। मैंने यूज़ किया है एक ब्लैक और रेड कलर की वायर, और इसके लेफ़्ट एंड राइट वाली जो लास्ट पिन है दोनों पे कनेक्ट कर देंगे कुछ इस तरीके से। सबसे लास्ट वाली लेफ़्ट एंड राइट वाली। सो गाइस, कुछ इस तरीके से आपको भी सोल्डिंग कर देंगे गाइस, बहुत ही ईजिली सोल्डिंग हो जाएगी। सो गाइस, अब आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैंने एक पीवीसी का सीट यूज़ किया है इसके बेस बनाने के लिए। कुछ इस तरीके से आपको भी पीवीसी का सीट लेनी है और फेविक्विक की मदद से चिपका देनी है अच्छे तरीके से। कुछ इस तरीके से आपको भी चिपका देनी है गाइस। मैंने फेविक्विक से इसे चिपका दिया। आप ग्लू गन या किसी भी इंस्टेंट ग्लू से भी आप इजीली चिपका पाओगे। कुछ इस तरीके से मैंने फेविक्विक की मदद से इसे चिपका दिया है। आपको भी इस प्रकार से चिपका देना है फेविक्विक या इंस्टेंट ग्लू के साथ। कुछ इस तरीके से आपको भी चिपका देना है। सो गाइस, देख सकते हो आप चार्जिंग सॉकेट पे एकदम से रेडी हो गया है बन करके। आप इसे यूज कर सकते हो गाइस। आप जो मार्केट से खरीद के लाते हो उससे भी बेटर और बहुत ही अच्छे बना है।